नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं सर्दी, खांसी और ज़ुकाम जैसे आम समस्याओं की, जो कि ठंड और बारिश के मौसम में अक्सर हमारी लापरवाही की वजह से होती है। आमतौर पर जिसकी रोग प्रतिकारक शक्ति कमज़ोर हो, वह सर्दी, सूखी या गीली खांसी, गले में खराश, लगातार छींकना और ऐसी अनेक बीमारियों का शिकार बन सकती है। आमतौर पर बाजार में मिलने वाली कई दवाई से लोग इसे ठीक करने का प्रयास करते हैं, पर ये उपाय आपको इन समस्याओं से छुटकारा नहीं दिलाते। इसीलिए आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे एक आयुर्वेदिक टैबलेट आपकी इन समस्याओं को जड़ से दूर कर सकती है। पर दोस्तों, ये आयुर्वेदिक टैबलेट बाजार में मिलने वाले आम टैबलेट जैसी नहीं है। ये हर्बल हिल्स द्वारा निर्मित कॉफिल्स टी टैबलेट है, एक हर्बल लिक्विड एक्सट्रैक्ट है। इसकी खासियत ये है कि आप इसे अपने रोज़ की चाय की जगह पर ले सकते हैं। आप जो चाय पीते हैं उसमें आप शुगर का यूज़ करते होंगे, और जो लोग डायबिटीज़ जैसी बीमारियों से त्रस्त हैं उन्हें चाय की सख्त मनाही होगी। तो यह कॉफिल टैबलेट्स ऐसे ही सब लोगों के लिए खास तौर पे बनाई गई है। इसका फ़ायदा आपको ये होगा कि आपको जो शुगर का सेवन है वो भी कम हो जाएगा और आपको सर्दी, खांसी जैसे बीमारियों से आराम मिल जाएगा। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि इस आयुर्वेदिक चाय को कैसे बनाते हैं। इसे बनाने का तरीका काफ़ी आसान है। बस एक ग्लास में गर्म पानी या गर्म दूध लीजिए। मैंने यहाँ पे गर्म पानी लिया हुआ है। आपको इसमें 1-2 कॉफिल टी टैबलेट्स डालनी है और अच्छे से मिक्स करना है। इसे ठंडा ना होने दें, क्योंकि गर्म चाय ज़्यादा गुणकारी साबित होती है। कॉफिल टी टैबलेट्स एक आधुनिक तरीके और प्राचीन ज्ञान का अनोखा मिश्रण है। इसमें भिन्न प्रकार की आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ हैं, जैसे कि काली मिरी, दालचीनी, लवंग, जायफल, इलायची, सुंठी, बड़ी इलायची, यष्टि मधु और लेमन ग्रास। यह सारी इंग्रेडिएंट्स 100% नेचुरल है और क्लिनिकली टेस्टेड है। ये जड़ी बूटियाँ सुचारू रूप से आपकी सर्दी, सूखी खांसी, गीली खांसी, गले की खराश, किसी प्रकार का इन्फेक्शन, चेस्ट कंजेक्शन और छींकों का इलाज कर सकती है, वो भी बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स के। कॉफिल टी टैबलेट की सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह न सिर्फ खांसी की जलन को कम कर सकता है और श्वसन पट को शांत कर सकता है, लेकिन आपकी इम्यूनिटी और रेस्पिरेटरी सिस्टम को भी मजबूत बना सकता है। इसके अतिरिक्त यह कॉफिल टी टैबलेट्स अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जैसे श्वसन विकारण के इलाज में भी बहुत सहायक रूप होती है।